हाय दोस्तों, हमारे पास प्लेटिना की बाइक आई हुई है। इसमें समस्या है कि इसको रेस लेकर बंद करने से ये ट्रैक्टर जैसा घड़-घड़ घड़-घड़ आवाज़ करने लगता है। जैसे मैं आपको सुनाने की कोशिश करता हूँ। गाड़ी चालू करके पूरी तरीके से रेस लेंगे। चाबी स्विच इसका ऑफ कर देंगे अब। तो आइए इसको रिपेयरिंग करते हैं। सबसे पहले इसका ऑयल ड्रेन कर लेंगे, फिर इसका किक का 12 नंबर का बोल्ट खोल लेंगे। मुझे लगता है कि इसका क्लच का वेट बैलेंसर का कार्टज टूटा होगा, तभी ये इस प्रकार की समस्या आती है। आइए चलिए खोल के देखते हैं। मेरा अनुमान बिल्कुल सही निकला है। इसका बैलेंसर ही पूरी तरीक़े से देखो टूटा हुआ निकला है, जिससे गाड़ी बंद करने से वो फ्रीली मूवमेंट होने लगता था और घड़-घड़ घड़-घड़ आवाज़ करता था। इसमें न्यू बैलेंसर ला के लगा लेते हैं। चलिए इसके नट को ओपन कर लेंगे पहले। ये आप देख पा रहे होंगे, इसका कार्टज यहीं आके फंसा हुआ है। ये इसका नट है और ये इसका वाशर है। ये देखो कार्टज है, इसका लॉक ये स्पेशल प्रकार के होता है। इसको हम लोग यहाँ पे इसको लगा लेंगे। अब इसके बैलेंसर के नट को पूरी अच्छी तरीके से टाइट कर लिए हैं। इसको प्रॉपर फिट करने के बाद इसका आवाज़ हम लोग आपको सुनाते हैं। चाबी ऑन करेंगे, किक ले लेंगे, आप सुन पा रहे होंगे। इसको रेस लेके आवाज़ देते हैं। देखिए गाड़ी बिल्कुल शांत चल रहा है। इसका चाबी स्विच ऑफ करके हम लोग आवाज़ देखते हैं। देखिए इसका समस्या दूर हो गया है। अब इसमें किसी भी तरीक़ा का आवाज़ नहीं है। ज़रूर विजिट करें नवीन ऑटो पार्ट्स सर्विस एंड रिपेयरिंग सेंटर तागा।